अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, हर बार की तरह हम इस बार भी हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। आज हम सीखेंगे कि थ्री व्हील साइकिल को किस तरह से रिपेयर करते हैं। और आप जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि ये साइकिल जो है मेंटेनेंस के काम के लिए बहुत यूज़फुल होती है, जैसा कि अपने टूल्स को कैरी करने के लिए। तो आज हम सीखेंगे इस तरह की साइकिल को किस तरह रिपेयर किया जाता है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये साइकिल जो पूरी तरह से टूट चुकी है, ये कबाड़ में डालने के बराबर की है। लेकिन हम इसी के ज़रिए से हम सीखेंगे कि किस तरह से बेरिंग वगैरह चेंज करते हैं, चेन वगैरह चेंज करते हैं, फिर भी हम इसको रिपेयर करेंगे। चलो मिलते हैं। जैसा कि आप दोस्तों देख रहे हैं कि इसकी जो व्हील के जो चेयर है, जैसे कि पैडल है, इसकी बेरिंग जो है टूट चुके हैं। अब हमें इसके बेरिंग जो है दूसरी पुरानी वाली साइकिल से रिप्लेस करेंगे। देखिए ये पुरानी वाली साइकिल, इसके हम बेरिंग निकाल के उस साइकिल पे लगा के चलाएंगे। देखते हैं। जब भी दोस्तों आप चेन ब्लॉक को ओपन करते हैं तो आपको चाहिए कि इसे एंटी क्लॉकवाइज ओपन करना चाहिए, क्योंकि ये क्लॉकवाइज में टाइट होता है, एंटी क्लॉकवाइज में ओपन होता है। तो इस तरह से आप ओपन कर सकते हैं। जो है हमें हमारा टूट चुका था पूरा, जैसा कि इसमें जो ऊपर वाला उतना ही बचा हुआ है। तो अब हमें इसको मार के निकालना है। अब इसकी जगह हम नया वाला बेरिंग जो है लगाएंगे, जो है एक रिंग को है ना निकालेंगे, हम नया वाला बेरिंग लगाएंगे। जैसा कि दोस्तों हम देख रहे हैं कि हमें इसको बेरिंग को मार के निकाल दिए और इसके जगह पे अब एक नया बेरिंग जो है फिक्स कर रहे हैं।
फाइनली दोस्तों हमने इस साइकिल को रिपेयर कर लिया है। जैसा कि आप देख रहे थे कि ये पूरी तरह कबाड़ वाली साइकिल थी। हमने दूसरे साइकिल से इसके पार्ट्स को जमा किया और इस साइकिल को रिपेयर किया। आप देख रहे हैं कि किस तरह से फिर से चल रही है। इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो हम आपके सामने लाते रहेंगे। आप हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट के ज़रिए से हमें बताइए कि और आप